मैं क्योंकि एमएलए हूं और मेरे पास तमाम रिकॉर्ड जो है वो यूडी का है और यूडी का तमाम रिकॉर्ड साफ साफ कहता है कि लैंड प्राइवेट थी और ये 1639 कॉलोनीज का जो रजिस्ट्रेशन नंबर 391B इसको कंसीडर किया गया है और रेगुलाइजेशन के लिए। ये सरासर जाती है। मैंने 3 तारीख को सुबह 9 बजे मैडम से बात की। मैडम ने कहा सिर्फ इंक्रोचमेंट हटाया जा रहा है, हम एक मकान भी नहीं गिराएंगे, लेकिन इंक्रोचमेंट के नाम पर पूरी कॉलोनी को मिसमार कर दिया। और बात हम ये कहना चाहते हैं कि कांग्रेस इसी इशू पर इलेक्शन जीतना चाहती है 2013 का कि हम अनऑथराइज को 1639 को रेगुलाइज करने जा रहे हैं। अब ये बात साबित हो गई कि एक कॉलोनी को मिसमार कर दिया और इलेक्शन जीतने के बाद ये 1600 जो 38 कॉलोनी अब बनती है, इसकी क्या गारंटी है कि इलेक्शन जीतने के बाद उनको डेमोलिशन नहीं करेंगे। अगला स्टेप देखिए, लड़ाई लड़ेंगे, बेनकाब करेंगे। इनकी दूसरी पॉलिसी है, इलेक्शन जीतने के लिए अनाउंसमेंट कुछ करते हैं और एक्शन कुछ करते हैं। और ये मैं अपने बात से नहीं कर रहा, लवली जी का यहाँ मीटिंग हुई है, डिविजनल कमिश्नर के अध्यक्षता में कमेटी बना दी गई है और मैं मीटिंग में मौजूद था। तमाम यूडी के सेक्रेटरी, सारे ऑफिसर्स, डिप्टी कमिश्नर साउथ ईस्ट मौजूद थे। उन्होंने माना कि कहीं ना कहीं कमी हुई है, चूक हुई है। बात अब ये डिसाइड हुई है कि 10 दिन के अंदर इस जो डिविजनल कमिश्नर की अध्यक्षता में जो रिपोर्ट आएगी, उन्होंने हमसे कमिट किया है कि उन पे एक्शन होगा। ठीक है, उन पे एक्शन होगा, हमें पता है, क्योंकि इसलिए कि उन्होंने आउट ऑफ द वे जाके इसको डेमोलिश किया है। और लेकिन हम एक बात कहना चाहते हैं कि उनको कैसे कंपनसेट करेंगे, उनको रीएलोकेट करेंगे वो जमीन, उनको कहीं रीएलोकेशन, हाँ मैं कहीं और बसाएंगे या वहीं बसने देंगे। दूसरे ये कि कुछ मीडिया के चैनल्स ये दिखाते हैं कि गवर्नमेंट लैंड है। मेरे पास आरटीआई के तहत भी तमाम रिकॉर्ड है इस जमीन का। ये साफ साफ कहता है कि ये जमीन प्राइवेट लैंड है, ये तमाम खसरे। और 3 तारीख को ही इसको दिल्ली के शाहीन बाग इलाके में 500 घरों को तोड़ने से बेघर हुए परिवार वाले आज कर रहे हैं मुख्यमंत्री शीला दीक्षित के घर का घेराव। इन लोगों के साथ आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल भी हैं। प्रदर्शन के दौरान एक महिला बेहोश तक हो गई। शाहीन बाग में परसों 500 घरों को तोड़ा गया था। इन लोगों के पास इनके राशन कार्ड, आधार कार्ड और जमीन के दस्तावेज तक मौजूद थे। बावजूद इसके सरकारी निर्देश पर दिल्ली पुलिस ने इन लोगों के घरों पर बुलडोजर चला दिए। पीड़ितों का कहना है कि उनकी बस्ती को सरकार की तरफ से वैध घोषित कर दिया गया था, लेकिन दिल्ली पुलिस ने उनकी एक नहीं सुनी और न ही उनके कागजातों पर ध्यान दिया। पीड़ित लोग अपनी शिकायत सीएम को सुनाने यहां पहुंचे तो थे, लेकिन सीएम ने पीड़ितों को मिलने का समय नहीं दिया, जिसके बाद शिकायत सुनाने पहुंचे लोग शीला दीक्षित के खिलाफ नारेबाजी पर उतर आए। हमारे संवाददाता मोहित मल्होत्रा ने वहां पहुंचे पीड़ितों से उनका हाल जाना। दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दीक्षित के घर के बाहर आज जमकर प्रदर्शन हुआ। अरविंद केजरीवाल खुद इस प्रदर्शन में पहुंचे। अरविंद केजरीवाल के साथ शाहीन बाग इलाके की श्रम विहार कॉलोनी के रहने वाले करीब 500 परिवार भी थे। इन लोगों का कहना है कि इनकी जमीन बिना किसी कारण के खाली करवा ली गई है। इनके पास जमीन के कागजात हैं, लेकिन इनकी जमीन खाली करवा ली गई है। तो अरविंद केजरीवाल यहाँ पर लगातार ये जो प्रदर्शन हो रहा है, इसमें आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता हैं, साथ में अरविंद केजरीवाल भी लोगों की मदद के लिए आए हैं। और ये लोग शीला दीक्षित से मिलने का वक्त मांग रहे हैं, लेकिन इनको वक्त नहीं दिया जा रहा है। तो कुल मिलाकर यहाँ आप देख सकते हैं कि शीला दीक्षित के घर के बाहर प्रदर्शन किया जा रहा है। अरविंद केजरीवाल पहुंचे हुए हैं और शीला दीक्षित से मिलने की कोशिश की जा रही है। महिलाएं यहाँ पर हैं, बच्चे यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा। महिलाओं के साथ छोटे बच्चे यहाँ पर आए हुए हैं इस प्रदर्शन में और ये सभी लोग ये जानना चाहते हैं शीला दीक्षित सरकार से कि आखिरकार इनकी जमीन क्यों खाली करवा ली गई, लेकिन इनको कोई भी ऐसा जवाब नहीं दिया जा रहा है। तो कुल मिलाकर यहाँ प्रदर्शन लगातार जारी है। दिल्ली पुलिस की तरफ से भी बैरिकेडिंग की गई है और यही कोशिश की जा रही है कि ये लोग शीला दीक्षित के घर तक ना जा पाएं। तो फिलहाल यहाँ पर इन लोगों को रोकने की कोशिश जरूर की जा रही है, लेकिन इनके पास जमीन के कागजात हैं, इनके वोटर आईडी कार्ड बने हुए हैं, राशन कार्ड हैं। तो ऐसे में एक सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार इनसे जमीन क्यों खाली करवाई गई, क्या शीला दीक्षित सरकार इस बात की सफाई देगी। यही सवाल का जवाब लेने के लिए लगातार प्रदर्शन यहाँ पर किया गया और ये प्रदर्शन इनका कहना है कि तब तक जारी रहेगा जब तक दिल्ली की शीला दीक्षित सरकार इनको जवाब नहीं देती कि आखिरकार इनके मकान वहां पर क्यों तोड़ दिए गए, क्या वजह थी। जब तक ये वजह नहीं बताई जाती, ये लोग ऐसे ही लगातार प्रदर्शन करते रहेंगे। दिल्ली से कैमरामैन अभिनाथ के साथ मोहित मल्होत्रा, न्यूज़ 24। हमारे संवाददाता दिव्या यहां पर मौजूद हैं, सीधे उनके पास आपको लिए चलते हैं। दिव्या, ताजा तस्वीरें दिखाएं और बताएं कि यहां पर हो क्या कुछ रहा है।
देखिए, जिन 500 लोगों के मकान तोड़े गए थे उनकी अगुवाई करते हुए अरविंद केजरीवाल सुबह 8 बजे से धरना दे रहे हैं। आप सामने तस्वीरों में देख रहे होंगे कि लगातार जो धरना प्रदर्शन जारी है। हालांकि पुलिस ने सुरक्षा बल भारी तैनात किया हुआ है, साथ ही साथ बैरिकेडिंग की गई है। ये है शीला दीक्षित का घर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये शीला दीक्षित का घर है, लेकिन उससे करीब 400 मीटर की दूरी पर ही पुलिस ने बैरिकेडिंग करके सभी जो भी यहाँ पे नारेबाजी कर रहे थे आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल को रोक दिया है। भारी सुरक्षा बल तैनात किया गया है, लेकिन अरविंद केजरीवाल साफ कह रहे हैं कि एक आम आदमी होने के नाते उन्हें दिल्ली की मुख्यमंत्री से मिलने का पूरा हक है और उनको जिन भी लोगों के घरों को उजाड़ा गया है उनको मुआवजा मिलना चाहिए। साथ ही साथ इतनी सर्दी में उन लोगों के घरों को उजाड़ा गया है तो उन्हें जल्द से जल्द बसाया जाना चाहिए। लेकिन सूत्रों के हवाले से एक खबर यहाँ पर मिल रही है कि सरकार का कहना है कि अवैध तरीके से जो लोग वहां पर रह रहे थे वो अवैध तरीके से उन्होंने वहां पे कब्जा किया हुआ था। यानी कि सरकार साफ कर चुकी है कि ना ही उनको मुआवजा मिलेगा और ना ही उनके घरों को बसाया जाएगा। दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दीक्षित के घर के बाहर इस वक्त अरविंद केजरीवाल की पार्टी के समर्थक प्रदर्शन कर रहे हैं। ये प्रदर्शन ओखला के शाहीन बाग में करीब 500 घरों को गिराए जाने के विरोध में हो रहा है। दिल्ली सरकार ने मंगलवार को भारी पुलिस बल की मदद से ओखला में 500 घरों को ध्वस्त कर दिया था। अरविंद केजरीवाल ने उस दिन शाहीन बाग पहुंचकर पीड़ितों की समस्याएं सुनी थी और इसी सिलसिले में आज ये प्रदर्शन हो रहा है। केजरीवाल ने मामले पर मुख्यमंत्री शीला दीक्षित से मुलाकात का समय मांगा था, पर मुख्यमंत्री ने मिलने से इनकार कर दिया। तो आप दो तस्वीरें देख रहे हैं। एक तस्वीर में एक तरफ प्रदर्शन किया जा रहा है, दूसरी तरफ इसी प्रदर्शन के दौरान एक महिला बेहोश भी हो गई, जिसे बाद में अस्पताल पहुंचाया गया। तो शाहीन बाग के लोग हैं जो प्रदर्शन कर रहे हैं, इनके घरों को ध्वस्त किया गया था और प्रदर्शन के दौरान एक महिला की अचानक तबीयत खराब होने से वो बेहोश हो गई। मुख्यमंत्री के घर के बाहर सुरक्षा बढ़ाई गई है क्योंकि अरविंद केजरीवाल अपनी पार्टी के समर्थकों के साथ यहां पहुंचे हैं और मुख्यमंत्री के घर का घेराव कर रहे हैं। हमारे साथ हमारे संवाददाता सैयद नजीर इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं। नजीर, क्या ये लोग अभी भी वहां पर हैं? क्या मांग कर रहे हैं ये? अरे यार बीच में आ गया। नजीर की आवाज हम ठीक से सुन नहीं पा रहे हैं क्योंकि इतना शोर है वहां पर। मुख्यमंत्री के घर के बाहर की तस्वीरें हैं जहां पर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी के लोग, और वहां पर देखिए किस तरह इस महिला की हालत काफी बिगड़ गई उस प्रदर्शन के दौरान। ये वो लोग हैं जिनके घरों को ध्वस्त किया गया। शाहीन बाग में करीब 500 घरों को गिराया गया। ये लोग विरोध कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं और मुख्यमंत्री शीला दीक्षित से मिलने का समय भी मांगा था अरविंद केजरीवाल ने, लेकिन उन्हें समय नहीं दिया गया। तो ये लोग आज सुबह अरविंद केजरीवाल उनके समर्थकों सहित पहुंचे हैं इस वक्त प्रदर्शन करने शीला दीक्षित के घर के बाहर, और इसी प्रदर्शन के दौरान एक महिला की तबीयत ज्यादा बिगड़ गई। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं दिल्ली के शाहीन बाग इलाके की, राजधानी दिल्ली की तस्वीरें हैं। मुख्यमंत्री शीला दीक्षित के आवास के बाहर की तस्वीरें हैं। पुलिस के पुख्ता इंतजाम है और दिलचस्प ये है कि यहां लेडी कांस्टेबल्स को भी तैनात किया गया है और ये वो तमाम लोग हैं जिनके घर शाहीन बाग में थे। 500 के आसपास घर थे जिन्हें तोड़ा गया,
ये तमाम वो लोग हैं जिनका आशियाना अब उनके पास नहीं है और ये शीला सरकार से जवाब चाहते हैं। हालांकि शीला सरकार के इसके अपने तर्क हैं और तर्क सरकार दे भी रही है, लेकिन अरविंद केजरीवाल से मिलने का समय शीला के पास नहीं है और शीला ने उन्हें वक्त नहीं दिया मिलने का। और उसके बाद ये तय हुआ कि धरना प्रदर्शन होगा मुख्यमंत्री शीला दीक्षित के घर के बाहर, और जब तक वो मुलाकात नहीं करती है इन तमाम लोगों से, तब तक ये प्रदर्शन, ये धरना जारी रहेगा। मीडिया का हुजूम यहां पर है और आप देख रहे हैं महिला पुलिस को भी, ताकि महिलाओं को कंट्रोल किया जा सके। तो दिल्ली पुलिस की कड़ी तैयारी, दिल्ली पुलिस पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रही है शीला दीक्षित के घर के बाहर। अरविंद केजरीवाल अब से पहले भी आम आदमी की आवाज बनते रहे हैं। हालांकि अरविंद केजरीवाल पर भी आरोप बहुत सारे हैं, अलग अलग सरकारों की तरफ से, अलग अलग नेताओं की तरफ से, लेकिन लगातार वो जनता की आवाज बन रहे हैं, लगातार सरकार के लिए मुश्किलें खड़ी कर रहे हैं और लगातार उन तमाम लोगों के खिलाफ वो पुख्ता सबूत के साथ सामने आते हैं जिन्हें जनता ने चुनकर या तो विधानसभाओं तक भेजा है या संसद तक भेजा है। नितिन गडकरी उनके निशाने पर, केंद्र सरकार उनके निशाने पर, गुजरात सरकार उनके निशाने पर, रॉबर्ट वाड्रा उनके निशाने पर, सलमान खुर्शीद पर व्यक्तिगत आरोप। और इस समय वो शाहीन बाग के बेघर हुए तमाम लोगों के साथ राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री शीला दीक्षित के घर के बाहर। हालांकि अरविंद केजरीवाल अब तक नजर नहीं आए हैं, लेकिन कुछ महिलाएं हैं जिनकी तबीयत बिगड़ रही है इस धरने प्रदर्शन के दौरान और उनके साथ के लोग उन्हें संभालते हैं। बहुत लंबे समय से दिल्ली की गद्दी पर काबिज हैं शीला दीक्षित, ये उनका तीसरा कार्यकाल है और अब शीला दीक्षित के खिलाफ आवाज बुलंद हो रही है। इससे पहले बिजली के बढ़े हुए बिलों के विरोध में भी लोग सड़कों पर उतरे थे। जो लोग बिजली के बढ़े हुए बिल जमा नहीं कर रहे थे, उनके कनेक्शन तक काटे गए थे। अरविंद केजरीवाल ने उस मुहिम को भी आगे बढ़ाया और जिन लोगों के कनेक्शन काटे गए उनके कनेक्शन जोड़ने खुद अरविंद केजरीवाल पहुंचे। हालांकि इसे गैर कानूनी बताया गया और इससे के बाबत अरविंद केजरीवाल के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हुआ, केस भी दर्ज हुआ। और रुख हम श्वेता आर्या का करेंगे। श्वेता, क्या चल रहा है इस वक्त? देखिए गरिमा, इस वक्त जो 500 बेघर लोग थे वो तमाम लोग यहाँ पे आए हुए हैं और लगातार कांग्रेस और शीला दीक्षित सरकार के खिलाफ नारेबाजी की जा रही है। शीला दीक्षित हाय हाय की नारेबाजी की जा रही है और इस बीच कुछ महिलाएं जो हैं वो बेहोश हो रही हैं। लेकिन चूंकि सुरक्षा व्यवस्था को पहले ही चाक चौबंद किया जा चुका था तो ये लोग शीला दीक्षित के घर का घेराव करने वाले थे, लेकिन पुलिस ने उनको, दिल्ली पुलिस ने उनको बाहर सड़क पर ही रोक लिया है और उनको शीला दीक्षित के घर तक पहुंचने नहीं दिया गया है। हालांकि अरविंद केजरीवाल अभी तक यहाँ पे नहीं पहुंचे हैं, लेकिन जो नारेबाजी है वो लगातार चल रही है और पुलिस ने उनको लगातार जो है वो उनको आगे से रोक करके बिल्कुल। शाहीन, मौजूदा जो स्थिति है वो हम तस्वीरों के, माफ कीजिएगा श्वेता, जो मौजूदा स्थिति है वो हम तस्वीरों के मार्फत देख पा रहे हैं, लेकिन आप हमें ये समझाएं कि शाहीन बाग के जिन 500 घरों को तोड़ा गया है उसके पीछे सरकार का तर्क क्या है? देखिए गरिमा, जो पहले तो अरविंद केजरीवाल का जो तर्क है प्रोटेस्ट करने का, अगर उससे हम बात करें तो ये जो उन्होंने साफ तर्क दिया है कि यहाँ पे लोग काफी लंबे वक्त से रह रहे थे और 500 घरों को तोड़ा गया है। गरीब लोग यहाँ पे रहते हैं और उनके पास वोटर आईडी कार्ड के साथ साथ जो है बिना किसी नोटिस के इन लोगों को बिल्कुल। श्वेता, आप सरकार का तर्क बता रही हैं, सवाल मेरा ये था कि क्यों इन घरों को तोड़ा गया। बहरहाल वक्त की कमी है, आपके पास हम वापस लौटेंगे। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी बातचीत के लिए। तस्वीरें दिखा रहे हैं दर्शकों को शीला दीक्षित के घर के बाहर की, आगे भी अपडेट्स के साथ हाजिर होंगे। फिलहाल वक्त ब्रेक का। दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दीक्षित के घर धरना दे रहे अरविंद और उनके समर्थकों को दिल्ली पुलिस ने हिरासत में ले लिया। अरविंद केजरीवाल ओखला में 500 घरों को ढाए जाने का विरोध कर रहे थे। ये नजारा है दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दीक्षित के घर के बाहर चल रहे आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन का। आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल का आरोप है कि शीला सरकार ने दिल्ली के ओखला इलाके में
500 घर गैर कानूनी तरीके से गिरवा दिए। के पास जमीनों के कागज है, ये जमीनें इनकी अनऑथराइज्ड रेगुलराइज्ड तो बिल्कुल इलीगल नहीं था, लेकिन 13 बुलडोजर भेज के इनमें 500 मकान तोड़ दिए गए। वहीं पे बगल में रीबॉक का शोरूम है, वो भी इलीगल है, उसको नहीं तोड़ा। अरविंद केजरीवाल ने धरना देने से पहले ही पुलिस को इसकी जानकारी दे दी थी, लिहाजा पुलिस भी कार्रवाई के लिए पूरी तरह से तैयार थी। लेकिन धरने और पुलिस की कार्रवाई के बीच एक सवाल अधूरा ही रह गया कि आखिर वो लोग कहां जाएं जिनके इस सर्दी के मौसम में आशियाने ढा दिए।